What's up, Sam? Hello, and welcome to today's episode of Back Scratch by Sexist. That's right, and today we will be listening to Tere Bina by Phoenix, spelled as Phoenix. Phoenix, it's an official lyrical visualizer, so lyrics yahan pe aa jayenge, badhiya baat hai. Music is by Music Boys, bhai. Very talented guys. Ek cheez jo maine notice kiya wo ye hai ki jo video hai wahan pe Weathering with You, I Want to Eat Your Pancreas aur Garden of Words ke clips hai. I'm already guessing कि ये बहुत ज़्यादा sad गाना होने वाला है because clips वैसे choose किए गए हैं. तेरे बिना is my debut single. Oh, it's the first single by this guy. So हम गाने को सुनेंगे and we're gonna talk about, you know, the intricacies and the details of the song, things that we like, things that we feel like can be improved about the track to take the artist's work to the next level. And before diving into it, I just want to say, if you're an upcoming artist, if you have been putting out songs, you want to take it to the next level, you want to know what's up, make sure to book yourself a paid review by me. And if you want to book a paid review, a paid honest review, जहाँ पे you know I break down your work and try and understand चीज़ें जो बहुत ज़्यादा बढ़िया है, things that are your specialties and things that I feel like can be improved or changed to take your work to the next level. Drop me an email, या send me a DM on Instagram, या फिर Instagram में you can find my WhatsApp number, you can directly DM me on WhatsApp and we can you know figure out how to do that. Without further ado, we are going to jump straight into it. Gaane ka link niche description aur comments mein pinned hai. You can go and check it out over there. This is Big Scratch by Sex and we are listening to Phoenix ka Tere Bina, produced by Music Boys. Let's get it. ख्यालों में है तेरे बिना ये मन, सवालों में है क्यों मिली ये सुबह जहाँ तू न था. काटी कैसे मैंने ये रातें सारी गमों में डूब के, शामे गुजारी क्यों मिली ये सजा अब तू बता. खुद से हूँ खफा, आए आंसू बेवजह, भीड़ में हूँ पर हूँ मैं गुमशुदा. तेरे बिना तना सा है दिल मेरा, रगों में गमों का सिलसिला, तुझसे हुआ जुदा थी क्या खता. तेरे बिना तना सा है दिल मेरा, तुझसे हुआ जुदा क्यों बता. भाई यार, शिट भाई, क्या बात है ब्रो, क्या बात है. आर्टिस्ट फीनिक्स, लिरिक्स कंपोजिशन फीनिक्स, म्यूजिक इज बाय म्यूजिक बॉयज. Who mixed and mastered this thing? Who mixed and mastered the track? अच्छा, तेरे बिना is my debut single, soulful blend of indie pop and R&B. Into the heartbreak of love and separation, captivating melodies, heartfelt lyrics captures the essence of longing and solitude. Resonate with anyone who has experienced the bittersweet journey of love. Bittersweet is the word, bhai. Beautiful, yaar. Main just soch raha tha ki ek harmony ya piche kuch aa jata. There it was in the hook, bhai. Kya baat hai, bro? Kya baat hai? Ek aur cheez, when you're doing the, ek mujhe ye lag raha hai ki jo vocals hai na, wo thoda sa aur khul sakta hai. थोड़ा सा और खुल सकता है, मतलब प्रॉब्ली इट्स प्रॉब्ली द वॉल्यूम. वैसे तो बिना मिक्स देख के यार आई एम ऑलवेज गेसिंग कि यहाँ से क्या कर सकते हैं, बट एज अ लिसनर मेरा फीलिंग यह है कि वोकल्स ना थोड़ा और हिट कर सकता है मेरे को, और क्लियरली मतलब डोमिनेट थोड़ा ज़्यादा कर सकता है वोकल, कि वोकल मेरे को थोड़ा और ज़्यादा सुनाई दे. आई डोंट नो हु मिक्स दिस, मतलब एवरीथिंग एल्स आई फील लाइक द टेक्स्चर और जो भी है, मतलब वोकल्स का मेलोडी इंस्ट्रूमेंट एवरीथिंग इज़ वेरी ऑन पॉइंट. बस वो थोड़ा सा वोकल्स और खुल सकता था, शायद वॉल्यूम थोड़ा ज़्यादा हो सकता था वोकल्स का. बट अपार्ट फ्रॉम दैट यार, अरेंजमेंट एंड एवरीथिंग ब्यूटीफुल. म्यूजिक बॉयज विद द प्रोडक्शन यार, आई हैव नथिंग टू से ब्रो, मतलब आई एम इन ऑ एवरी टाइम आई हियर देयर वर्क. और बाकी भाई यू हैव डन वेरी, मतलब यू हैव डन जस्टिस टू देयर वर्क भाई. क्या बात है यार, क्या अमेजिंग लिरिक्स. जो जब वर्स चल रहा है वहाँ पे आई जस्ट फील लाइक कुछ हार्मनीज या हम्स पीछे से चले ना, इट्स गोइंग टू यू नो गिव अ मोर मिस्टिक एलिमेंट टू द सॉन्ग. Moving on, भाई क्या बात है, आ जाओ. तेरे
थम गया ये वक्त जैसे बह गए, थी जो रोशनी वो बिछन गई, बस खालीपन ही रह गए, ये खामोशी सौ बातें मुझसे कह गए। यहाँ पे मेरा एक सजेशन है, बट दिस इज वेरी 100% डिपेंड्स ऑन द आर्टिस्ट एंड हाउ ही वांट्स टू, ही और शी वांट्स टू डू इट। बट जैसे यहाँ पे दिस वर्ड इज बीइंग सेड ना, खामोशी, यू सेड ये खामोशी, सो व्हेन, पहले तो ये मेरा स्केल है नहीं, बट जब आप ऐसे यूजुअली वर्ड बोलते हो खामोशी, सो इट्स लाइक आ पे ज़्यादा स्ट्रेस रहता है, दैट्स हाउ द वर्ड इज बीइंग सेड नेचुरली, खामोशी। सो जब आप उसको आर्टिकुलेट करके अपने गाने में खामोशी कर रहे हो ना, इट्स लाइक यू आर नॉट सेइंग द वर्ड नेचुरली हाउ यू वुड से इट व्हेन यू आर स्पीकिंग। हमेशा ये करना नेसेसरी है नहीं, बट इफ़ यू कैन ट्राई एंड यू नो से वर्ड्स, जो बोलने का तरीका है, नॉट द वे ऑफ सिंगिंग, बोलने का जो तरीका है वो नेचुरली बोलने के तरीके जैसा अगर आप रख सकते हो गाने में, कि अगर यूजुअली यू आर सेइंग खामोशी और गाने में यू आर सेइंग खामोशी, सो इट्स लाइक इट्स नॉट द सेम फील एनी मोर। तो ये छोटी छोटी चीज़ें, इफ़ यू आर मेंटेनिंग दैट सेम थिंग कि बीट में इस तरीके से यू फिट इट इन कि वो सेम एसेंस रहे जैसे आप बोलते हो। वो बिछन गई बस खालीपन ही रह गए ये खामोशी, खामोशी, दैट्स व्हाट ही सेड, इंस्टेड ऑफ दैट यू कुड से ये खामोशी, यू कुड हैव सेड खामोशी, इट्स नो वरी, इट्स नॉट दैट यू हैव टू हैव द सेम पैटर्न ऑल द टाइम, बट इट्स जस्ट अ सजेशन। जो रोशनी अपने हिसाब से करो, कोई दिक्कत ही नहीं है, बस खालीपन ही रह गए ये खामोशी सौ बातें मुझसे कह गए, तेरी आदतों में डर चुका हूँ, देख तो एक दफा इन कागजों पे जो लिख, एक दफा करके जो हारमनी गया ना पीछे से, अभी सेम थिंग वो फर्स्ट वर्स पे भी डालो, लाइक लिटिल थिंग्स दैट यू नो मेक यू थिंक कि अरे यार क्या हुआ, यू आर फोकस्ड ऑन दिस मेन लिरिक्स दैट इज हैपनिंग, उसके साथ लाइक लिटिल थिंग्स दैट यू नो शेक यू अप अ लिटिल बिट की ओके कुछ और भी चल रहा है इसके अलावा। सुन तो ले अब जरा ये क्या पता क्या हाल है मेरा, गाना गम से तू मुझे कर रहा, यार दैट बेस ब्रो। और ऑल्सो यहाँ पे लाइक दीज आर थिंग्स दैट यू नो एज अ as the creative yeah as a producer things that you know if you are working with a producer while you are making the tracks ye sari cheeze aati hai. For example you are saying like through the whole track you have been mentioning ki you know you don't understand main akelepan mein kaise jee raha hu and like after you left how things have been and towards the end of the track that is where you talk about ki you don't know like come and see and tujhko kya pata ye क्या हाल है मेरा, गाना गम से तू मुझे कर रिहा। So this is like a request, but also इसके पीछे आना गम से तू मुझे कर रिहा, इसके पीछे थोड़ा सा गुस्सा भी है। So ये express करने के लिए you can add like a higher harmony इसके पीछे। तुझको क्या पता ना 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 रिहा, ऐसे एक नीचे और तुझको क्या पता या तुझको क्या पता, एकदम ऊपर उसके साथ डाल रहे उसको एकदम पीछे, लेट्स पुट इट बैक इन द हार्मनी एंड एवरीथिंग, वो इट्स गोइंग टू ऐड सो मच यू नो एंग्विश की यार यू डोंट नो, हटा ले मेरे को यहाँ से, गाना गम से तू मुझे कर रहा। तो इसके पीछे वो आए यार ये जो हारमनी भाई क्यों बता
जस्ट मेरे को लगा है। अरे यार यार ब्यूटीफुल भाई, शिट मैन, शिट भाई यार, इज दिस ऑन स्पॉटिफाई और व्हाटएवर? इट इज ऑन स्पॉटिफाई, दिस इज प्रॉब्ली गोइंग इनटू माय प्लेलिस्ट भाई, व्हाट द फक भाई, इतने बड़े बड़े आर्टिस्ट सुनता हूँ मैं एंड वेरी रेयरली सॉन्ग्स गो इनटू माय प्लेलिस्ट भाई, क्या हो रहा है इस बार के रिव्यू सेशंस में यार, मतलब इट्स दिस इज प्रॉब्ली द I listened to three songs. This is probably the second, yeah, probably this is the third song. जो मतलब but first time ये एक गाना है जो Spotify पे and it's probably going into my playlist. भाई यार क्या बात है bro, क्या बात है, love that bro, love that भाई, क्या काम है, is this your first song? Hell unbelievable भाई, 43 subscribers भाई के and shit भाई, that's his first track, beautiful भाई, beautiful भाई, I'm just awestruck यार, क्या बात है भाई. क्या बात है मैन, ऑन माई प्ले लिस्ट पोटेंशियल मीटर आई थिंक दिस ट्रैक इज गोइंग टू बी लाइक एन 8.5, आई थिंक इट्स एन 8.5 भाई, शिट भाई, समझो भाई बड़े बड़े ट्रैक्स नहीं जाते ब्रो, ओ माय फकिंग गॉड यार, शिट भाई क्या बात है, लव दैट ब्रो, लव दैट फॉर यू, क्या बात है, गाने डालते रहो एंड म्यूजिक बॉयज भाई इनको छोड़ो नहीं, कीप वर्किंग विद देम भाई, बहुत ज़्यादा टैलेंटेड भाई, जो मिनिमल मेलोडीज में इतना इमोशन डाल के आपने किया है ना, यू डिड नॉट ओवर डू, लाइक अगेन इट्स अ ट्रैक, एक ऐसा ट्रैक है जहाँ पे कम लिरिक्स है, मेलोडीज है, बट देयर इज अ लॉट ऑफ स्पेस, लॉट ऑफ स्पेस इज बीइंग गिवन इनटू द ट्रैक, जो इम्पॉर्टेंट है, ठीक है, इफ यू ट्राई टू फिल अप एवरीथिंग विद हारमोनीज और लाइक यू नो हारमोनीज एंड लेयर्स एंड फकिंग एडलिब्स एंड ऑल ऑफ दैट शिट, इतना भर जाएगा कि जो सुन रहा है ना गाना उसका उसके लिए कुछ इमेजिनेटिव या क्रिएटिव स्पेस नहीं रहेगा वाइल दे आर लिसनिंग टू द ट्रैक, सो जैसे मैं सुन रहा था ना, आई वाज लाइक यार यहाँ पे किया आता तो एक वो आता, तो दैट इज व्हेन आई एम अ पार्टिसिपेंट इन द मेकिंग ऑफ दिस ट्रैक एवरी टाइम आई लिसन टू द ट्रैक, सो एम्प्टी स्पेसेस रखना भी कभी कभी ट्रैक्स में बहुत इंपॉर्टेंट है, दैट इज व्हाट हैज हैपेंड इन दिस ट्रैक, बस पूरे चीज में एक ही चीज है जो पहला वर्स है, वहाँ पे अगर कुछ और लेयर्स होते शायद वो मतलब और, बट इट्स अगेन इट्स वेरी यू नो क्या बोलते हैं उसको, रिलेटिव, somebody would approach it like this, somebody would approach it like that, overall यार आई थिंक 8.5 है प्लेलिस्ट पोटेंशियल मीटर में, प्लेलिस्ट का लिंक नीचे है, प्रॉब्ली दिस ट्रैक इज गोइंग टू माई प्लेलिस्ट भाई, क्या बात है, फकिंग लव दिस शिट भाई, क्या बात है, करते रहो, कीप ऑन पुटिंग आउट म्यूजिक भाई, अगर आप लोगों को गाना पसंद आया मेक श्योर टू गो ओवर टू द ट्रैक, गाने का लिंक दीजिए डिस्क्रिप्शन में सबसे पहले, कमेंट्स में भी पिंड है, गो ओवर देयर, लेट हिम नो व्हाट यू थिंक अबाउट द ट्रैक एंड पुट दिस ट्रैक इनटू योर प्लेलिस्ट भाई, अच्छे गाने सुनो भाई, ये बेस का ब्रेक बीच में एक जो बेस का इंट्रो आया था उसको सुना भाई, क्या फायर शिट है ब्रो, क्या फायर शिट है, क्या वोकल्स है, क्या वोकल का टेक्स्चर है, क्या मिक्स है, क्या लिरिक्स है, कहीं पे ओवरडन नहीं लगा यार, शिट मैन, वेरी रेयरली डू आई कम अक्रॉस वर्क लाइक दिस विच साउंड सो प्रोफेशनल, क्या बात है भाई, लव दैट, दैट्स अबाउट इट, थैंक यू सो मच वॉचिंग दिस वीडियो, आई होप एवरीबडी गॉट टू लर्न समथिंग और द अदर फ्रॉम द आर्टिस्ट एंड फ्रॉम द कम्युनिटी, दैट्स अबाउट इट यार, थैंक यू सो मच वंस अगेन, इट्स अ वाइब स्क्रैच, आई लव द स्ट्रेस फैम एंड आई एम आउट, ड्रिंक्स एंड आई एम फेडेड, हैव इट यू गाय मान बी बाजार में, मेरी जिम्मेदारी आके उस पे थाम दे, इट्स सफोकेटिंग पर ये हवा मुझे नहीं है पसंद, और तेरे बिना राह खाली खाली, तेरे बिना शायद मेरा अलग दौड़, रातें आती यादें लाती, रातें जाती लेके जाती है वो जख्म नोच काटी सा